दोस्तों सर्दियों के दौरान घर में अदरक पाए जाना काफ़ी आम बात होती है क्योंकि सर्दी लगने पर सबसे पहले हम चाय का सेवन ही करते हैं और वो भी अदरक वाली। और अदरक को हम डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं और इसे शहद में मिलाकर भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको वही एक नया उपयोग बताने वाला हूँ अदरक का। तो आपको वही ट्राई करना है जो कि आपने पहले करा था। 1 चम्मच अदरक लेनी है और थोड़ा सा शहद लेना है और फिर उसका हमें सेवन करना है। उससे हमारा पेट दर्द भी सही हो जाता है। मतलब एक तीर से दो निशाने, मतलब दोनों काम हो रहे हैं, पेट दर्द भी सही हो रहा है और संग में हमारी खांसी भी सही हो जाएगी। चलो ठीक है यार, अब तो लाइक